बेटी ने ऑर्डर किया नूडल्स एंड मंचूरियन। मानू को मिला हाफ प्लेट भटूरा और ये ने खाया दाल चपाती। और मैं वेट कर रही हूँ अपना खाने का। आज मैंने लंच में क्या ऑर्डर किया, ठीक है। ये है मेरा सूप। जुकाम हो रहा है तो मैंने सोचा सूप पिया जाए। और जुकाम है तो मान जाओ सूप पियो। देखते हैं सूप कैसा है। गरम